इंडियन के लिए 22 रुपये टिकट है। अगर आप कैमरा लेके जाना चाहते हैं तो 75 रुपये अलग से आपको पे करना पड़ेगा। तो इसमें चल के अंदर देख लेते हैं कितने इसमें ब्रेड है। बाकी उसके बहुत सारे जो एनिमल्स है उनको शिफ्ट कर दिया गया है, जो बायोलॉजी पार्क है नारगढ़ में वहाँ पे, क्योंकि यहाँ पर स्पेस बहुत कम था, इस वजह से वहाँ पर शिफ्ट कर दिए गए।